अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद होगी कि आप लोग सब ठीक ठाक ही होंगे। मेरा नाम है तैयब फयाज़ और आप देख रहे हैं रॉक्सडीकॉम यूट्यूब चैनल। आज का हमारा इस वीडियो का टॉपिक है स्टार्टिंग विंडो। जी हाँ, स्टार्टिंग विंडो जब हम कंप्यूटर ऑन करते हैं तो पहले तो कोई एरर नहीं आता। बाद में हम जब ये स्टार्टिंग विंडो पर आता है तो इससे आगे नहीं चलता है। तो वो क्यों नहीं चलता, इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। आप ये देख सकते हैं कि काफ़ी देर होगी स्टार्टिंग विंडो पर ही रुका, वो इससे आगे नहीं जा रहा है। तो ये हम आज प्रॉब्लम सॉल्व करने लगे हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए और साथ वाले बेल आइकन को भी दबा दिया करें, क्यों ना कि हर वीडियो आने वाली सबसे पहले आप देख सकें। चलो के वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब हम एक्सटर्नल हार्ड बूटेबल यूएसबी लगाएंगे। पिन ड्राइव और डिस्क जो मर्ज़ी हो आपके पास वो लगा लें। उसके बाद उस पीसी को ऑन करें। जैसे ही हमने पीसी को ऑन किया F9 दबा लें। आपका जो भी कंप्यूटर है, जो भी आपका बोर्ड पकता है, डेल है उसका है, तो आप ये देख से F9 मैंने दबाया है। आगे ये वाला ऑप्शन आ गया है। तो मैं आपने जो भी चीज़ें लगाई, यूएसबी लगाई है, सीडी, जो भी मैंने यूएसबी पिन ड्राइव बूटेबल लगाई है, तो मैं यूएसबी डिवाइस पर क्लिक करूँगा। जो भी आपने विंडो की हुई है उस विंडो को हम ओपन करेंगे। विंडो 7, विंडो 8, हम विंडो 7 हमारी पहले की हुई थी, हम 7 ही ओपन करेंगे। तो हमने 7 ओपन की। लोडिंग फाइल होगी, थोड़ा टाइम लगेगा इस पर। स्टार्टिंग विंडो, आपके पास एक ऐसा इंटरफेस आएगा, आपने करना है नेक्स्ट। जैसे ही हमने नेक्स्ट किया तो आपने ये यहाँ पर क्लिक करना है रिपेयर योर कंप्यूटर। तो ये थोड़ी सर्चिंग हो रही है, तो टाइम लगेगा बस। आपने करना लोड ड्राइवर पर क्लिक करें, ओके कर दें, ठीक है। कंप्यूटर पर आपने जैसे ही क्लिक करना है क्या, तो आप चाहे इसमें आपकी विंडो है, इसमें आपकी विंडो, उस पर आपने राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टी पर आ जाना है। प्रॉपर्टी पर इसे हम कर देंगे साइड पर कंप्रेस दिस ड्राइव टू सेव डिस्क स्पेस। इस पर हम क्लिक करके अप्लाई कर देंगे। अप्लाई जैसे ही करेंगे, अप्लाई चेंज ड्राइव, ठीक है, डी ओनली, ओके कर दें। इसे भी हम ओके कर देंगे। जो अब हमने जो फाइल खोली हुई है अब इसे भी हम कट कर देंगे। बस आपको यही करना है। उसके बाद हम ये पीसी ऑन करके दोबारा चेक करेंगे कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई है कि नहीं। अब हमने कर दिया पीसी ऑन। हमारी ये दोस्तों प्रॉब्लम बिल्कुल ही सॉल्व हो गई है। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक भी करें और शेयर भी करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और साथ वाले बेल आइकन को भी दबा दिया करें, क्योंकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा वो सबसे पहले आपकी तरफ नोटिफिकेशन आएगी। आप उस नोटिफिकेशन को ओपन करके सबसे पहले आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।